राजस्थान ड्रग कंट्रोल डिपार्टमेंट ने 7 अलग-अलग कंपनियों की दवाइयां जांच में अमानक मानी हैं। इसमें बैक्टीरियल इन्फेक्शन को खत्म करने वाली सिरप, खांसी का सिरप, गठिया रोग आदि में उपयोग आने वाली दवाइयां शामिल हैं। डिपार्टमेंट के ड्रग कंट्रोलर अजय फाटक ने बताया, इन दवाइयों के सैंपल 1 से 15 अप्रैल के बीच अलग-अलग जगहों से लिए गए हैं। इन सभी के सैंपल की जांच रिपोर्ट आई है। इसमें 7 दवाइयों के सैंपल अमानक मिले हैं। उन्होंने बताया, इनमें 2 दवाइयां तो ऐसी हैं जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन को खत्म करने के उपयोग में ली जाती है। वहीं एक एंटीबायोटिक्स, एक खांसी की सिरप समेत अन्य दवाइयां हैं। बिक्री पर रोक के निर्देश।